ओ माय गॉड, एक्सीडेंट हो गया, शिट मैन। वडोदरा वडोदरा, अच्छा ओके। चलो सुबह गाइस क्या क्रेजी रिएक्शंस मिल रहे थे, बट गोप्रो मैंने ऑफ रखा था। रिएक्शन वीडियो एक अलग से बनाएंगे गाइस। सो गाइस आज डायरेक्टली बाइक से ही ब्लॉग में स्टार्ट कर रहा हूँ। आज गाइस हम लोग जा रहे हैं अहमदाबाद। हमारे ग्रुप में एक बाइक की डिलीवरी है। अब कौन नई बाइक ले रहा है, वीडियो पे बने रहो, आपको पता चलेगा। और ये खड़े हार्दिक भाई। मैं और हार्दिक भाई निकल चुके हैं। अभी हर्ष भाई जो है वो आगे खड़े हैं। मीटिंग पॉइंट हमारा आगे दुमाड़ क्रॉसिंग था, तो सारे लोग आगे वेट कर रहे हैं। और लड़की देखो धीरे से देख रही है। ये नॉर्मल बाइक्स तो नहीं लग रही है, कुछ जा रहा है। इस डुकाटी में मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है उसकी स्टॉक एग्जॉस्ट में भी बहुत अच्छी साउंड निकलती है। आज पहली बार मैं बाहर निकला हूँ एग्जॉस्ट डलवा के। अभी देखते हैं पुलिस पकड़ती है कि नहीं, रिएक्शंस देखते हैं पुलिस के। हार्ली बॉय प्रिंस खड़े हैं, हार्ली बॉय प्रिंस खड़े हैं। क्या बात है, हम लोग अर्ली, आज कोई आया नहीं है। हार्दिक भाई की डुकाटी है, प्रिंस भाई का जिक्सर GSX 750 और अपनी वेनम ZX 10R, और भी काफ़ी सारी बाइक्स आ रही है। हार्दिक भाई, हार्दिक बाजू में भाई देखो हार्दिक भाई की शॉप है। अभी हर्ष भाई ने भी शॉप खोली है। शॉप खोल ली हार्दिक भाई दर्शन बेटा जो अपनी दुकान अपनी शॉप से तो भी आप ત્યાં रेड बुल पियो आने क्या भाईबंदी भाई शक्कर कम थोड़ा। शक्कर डालता ही अच्छा नहीं, शुगर फ्री शक्कर डाल, शुगर फ्री शुगर। चाय इतनी मीठी होती है, शक्कर डालने की जरूरत नहीं पड़ती। सो गाइस फाइनली अंकित भाई आ चुके हैं। आज है सुपर स्पोर्ट डुकाटी 959 और अपने प्रिंस भाई का जिक्सर 750 और GS 1250 इंडियन वर्जन, अपना मानसिंह भाई का ट्रायम्फ टाइगर और अपना ZX 10R। में कैसे हो रहे हैं कि जैसे अभी मैंने एक्सीडेंट किया, अभी जैसे ग्रेजुअली थोड़ा सा एक्सीलेटर में दूंगा ना तो पॉप बैंक्स क्रैकल आवाज़ सुनाई देगी आपको। आई डोंट नो अभी गोप्रो रिकॉर्ड कर रहा होगा कि नहीं। तो गाइस ये जा रही है मिनी कूपर कंट्रीमैन, वन ऑफ द फेवरेट मिनी कार। देखा गाइस, जैसा ही मैं ग्रेजुअली एक्सीलरेट कर रहा हूँ बूम फट आवाज़ सुनाई देती है। बूम फट, आई होप ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा होगा। ओह ओए होए, मजा आ गया। गाइस मुझे धवल भाई का BMW R1250 GS बहुत ही पसंद है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है गाइस।
अभी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन सा वर्जन है ये, कौन से साल का है, कुछ अलग है इसमें, डिफरेंट टाइप का बाइक है। अभी आप लोग को बताइए क्या डिफरेंस है इसमें, मैं आपको बाद में बताऊंगा इसमें क्या डिफरेंस है। तो भाई ये चले हार्दिक भाई उनकी डुकाटी 959 के साथ। उन्होंने फुल सूट अभी जस्ट बाई किया है DSG का, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। हाँ साउंड सुन के मजा आ गया यार, मजा आ गया। ठीक है भाई, वसूल है वसूल। तो भाई मेरे को पता नहीं चलता उसमें क्या है कि मुझे सामने वाले से पता चलेगा, क्योंकि मतलब जो वीडियो में देखते हैं ना उसमें हाँ। इतना आइडिया नहीं आता। हाँ सो गाइस देखिए ये है लॉकर का अरेंजमेंट हम बारातियों के लिए। क्या बोलते हो हर्ष भाई? बारातियों के लिए रेडबुल है, सब ज्यादा पानी है और ज्यादा लो वो वीकनेस ज्यादा फील हो, ड्रिंक भी है, रेडबुल भी है। पाड़े का है, पाड़े का। अभी गाइस यहाँ पे अच्छे से खा पी लिया, अभी हम लोग निकल रहे हैं अहमदाबाद जाने के लिए, क्योंकि उनका मुहूर्त जो है वो निकला जा रहा है 10 से 12 का है, तो उससे पहले हमको बाइक उठा लेनी है। और ये कुछ अच्छी रील बिल बना रहे हैं हर्ष भाई। बूमरैंग निकाला, बूमरैंग बनाया। अच्छा बूमरैंग बनाया, ओके। और गाइस हमारे साथ ये एक पोलो GT है, देखो कितने अच्छे तरीके से रैप किया है पूरा, नार्डो ग्रे और लाइम ग्रीन कलर में। हाँ બદલવાની એપોઇન્ટમેન્ટ લેવાની છે કલ્પેશભાઈ BMW માં नहीं लेगी आज બધું ચેન્જ કરાવવાનું છે। भाई रेजुल भाई अगर आप वीडियो देख रहे हो तो देखो इसको भाई आज अच्छे से सर्विस करनी है। हाँ सर्विसिंग CKD वर्जन है, सीकेडी वर्जन है, मैंने फुल हैंड कस्टम, हैंडमेड। ये मजदूर का हाथ है कातिया, लोहा पिघला के आकार बदल देता है, तो BMW क्या चीज है। दूल्हे राजा यो हमारी हो। लो गाल ऊपर आ गए हैं। ये वाला है। ये कौन सा दिल बना है, अपने को आता नहीं है ये वाला, ऐसा कुछ तो होता है ना, क्या कैसे ऐसे होता है ऐसे? मेरा तो दिल नहीं बनता है। ओके ऐसे। नया भाभी को बुला बन जाएगा, और ये अपने आयरन राइडर नया भाभी को बुला दे बन जाएगा। रेडबुल वाले के साथ उन्होंने भाई कोलाब्रेशन किया लगता है ना, प्रॉपर दिल बन पर रेडबुल वाले रेडबुल नहीं भिजवाते। उनकी रेडबुल हमें खत्म करता है। और ये अपने मानसिंह भाई बफेलो है, बफेलो ये क्या है बफेलो। और अपना डुकाटी बॉय हार्दिक भाई, डुकाटी का टी-शर्ट, डुकाटी के शूज। नहीं शूज दुकाटी के नहीं है मेरे पास। बड़े लोग नहीं भाई है ना आपके बच्चे पास, वाला नहीं है। पर डुकाटी के शूज है आपके पास क्या? मैंने देखा है। बड़े लोग है भाई, बड़े लोग हैं। ये अपने DPTV ब्लॉगर, इंस्टाग्राम के एक्टर। थैंक यू सो मच। सो गाइज अभी रोलिंग शॉट्स लेने के लिए आगे एक गाड़ी चलेगी, और वो रोलिंग जो वो आगे पोलो, आई होप आपको दिख रही हो फ्रेम में, आगे एक पोलो जा रही है, वो रोलिंग शॉट्स हमारे लेंगे। सो अभी सब लोग लाइन में लेंगे, निकल रहे हैं। और ये अपना BMW R1250 CKD वेरिएंट भी निकल रहा है।
क्या बोलते हो हर्ष भाई, कैसा आवाज आता है कि नहीं? खतरनाक आवाज आ रहा है भाई, फाड़ डाला पटाखे भी फोड़ दिए। हाँ पटाखे फोड़ती है ना। 1000 सीसी के बैक फायर ना मारा था। ओ माय गॉड, एक्सीडेंट हो गया, शिट मैन, ओ माय गॉड। भारती आश्रम, गाइस वी आर इन अहमदाबाद। अभी कुछ 10-15 मिनट में हम शोरूम पे पहुंच जाएंगे। मैंने, मानसिंह भाई ने, धवल भाई ने एक शॉर्टकट लिया है, प्रिंस भाई, मौलिक भाई अपने आयन राइडर और हार्दिक भाई वो लोग थोड़े आगे से आ रहे हैं। टनल तो नहीं थी थोड़ा फील ले लिया टनल जैसा। वाह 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 वाह, क्या साउंड है यार, दिल खुश हो गया मेरा सही में। सो गाइस वी आर ऑन BMW गैलप्स ऑटो हाउस। वाक्यू है ना धवल भाई? तो गाइस यहाँ पे हमने पार्क कर दी है सारी बाइक। अभी मुहूर्त निकला जा रहा है, सो अभी अंदर जा रहे हैं। आगे का सारा कुछ है वो अंदर जाते हैं, फिर बताता हूँ मैं आपको। उभा ना एक मिनट, बारे राउंड भरवा चलो भाई, 1 2 3। Congratulations! अरे वो छोड़ो अंकित भाई, congratulations! अभी क्या रीटेक कर रहा है कि हो गया? ये 7वीं बार है। क्या करना है, अनवील करनी है नहीं करनी है? कर दी 5 बार कर दी। 5 बार नहीं, 8 बार होगा, ये 9वीं बार। 2000 years later. सरप्राइज सरप्राइज। मोमेंट ऑफ ट्रूथ अभी कैसा लग रहा है? मोमेंट ऑफ ग्रोथ बहुत खुशी हो रही है। खुशी मतलब रहा नहीं जा रहा है, 40 भी लग गई है खुशी के चक्कर में। रहा नहीं जाता, अभी बैठ के जाना है, रहा नहीं जा रहा है। घाटी में जाने वाले बाइक हम में से कोई चलाने वाला है। नहीं भाई, बाइक चलाएगा, कितनी भी गर्मी क्यों ना लगे, लावा क्यों ना गिर रहा हो, बाइक तो नहीं चलाएगा। इतना बड़ा जी नहीं है मेरा। पर अनवील कितनी बार है वो, घूंघट कितनी बार उठाया वो तो बोलो? 10वीं बार घूंघट उठाने जा रहा हूँ। सबका इंडिविजुअल ऐसे करके उठाएंगे अपने। थैंक यू सो मच, बहुत ही अच्छी प्रिपरेशन थी, डिलीवरी की मजा आ गया है। थैंक यू। सो गाइस ये बाइक नीचे उतर चुकी है अपने हेयर लॉगर की। सो गाइस मैं कब से आप लोगों को
आप लोगों को पूछ रहा था कि आप कमेंट करके बताइए दोनों में क्या डिफरेंस है। सो गाइस डिफरेंस ऐसा है कि ये है बनेली TNT 500 कुछ मॉडल आता है ये TRX 502, उसको धवल भाई ने R1250 BMW बनाया हुआ है। सो ये डिफरेंस था गाइस। सच में बताना किसको समझ में आया था, एक बार देखने में तो मुझे भी ये GS ही लगी थी। गाइस आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसी लगी बाइक। मुझे तो बहुत ही अमेजिंग लगी, आवाज़ बहुत ही अच्छी है इसकी। क्या बात है, हर्ष भाई का आवाज़ आ रहा है। अरे वाह, अपने हार्दिक भाई ने भी दबाना चालू किया और ये अंकित भाई एक्साइटमेंट। क्या बात है, लग रही है घोड़ा। अरे वाह वाह वाह, क्या बात है। अरे वाह, देखो तीन एडवेंचर एक साथ। CKD अपना GS है। अरे वाह क्या बात है। और गाड़ी वाले पागल हो रहे हैं एज यूजुअल। बाइकर्स को देख के कार्स वाले पागल हो जाते हैं, उसका रीज़न मालूम नहीं, बट हर बार का यही है। कोई भी कार वाला बाइकर्स का ग्रुप देखते हैं हॉर्न बजाना शुरू कर देता है। और गाइस वो बच्चों के रिएक्शंस देखो बाइक्स को देख के। बाय बाय, टाटा। वडोदरा। अच्छा ओके। चलो GS है ब्रदर्स, वो भाई भावनगर से थे, अंकित भाई अपने वडोदरा से। अभी मुझे लगता है मैं GoPro को ऑफ कर दूं, क्योंकि नहीं तो मेरा ब्लॉग जो है वो 1 घंटे का हो जाएगा। हर बार यही होता है। तो भाई देखिए क्रूज कंट्रोल पे लगा दिया है मैंने। क्या फायदे हैं क्रूज कंट्रोल के, देखो मजे ही मजे लूटे जा रहे हैं पूरे। 2000 years later. स्माइल आ गई, बच्चे के फेस पे स्माइल आ गई। वी आर इन वडोदरा सिटी फाइनली। कुछ ही देर में अभी हमारा घर आ जाएगा। गाइस अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। जो लोग पहली बार मेरी चैनल पे है प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लो, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट यार। मिलते हैं गाइस एक नए ब्लॉग के साथ। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।